एक ही ट्रैक्टर के साथ दो मशीनें चल रही हैं। तो पहले 240 ट्रैक्टर था, वो मुकम्मल लोड बर्दाश्त नहीं कर सकता था। फिर हमने लिया 265 ट्रैक्टर, 240 की जगह 265 लगा दिया। अब बिल्कुल ठीक है, काफ़ी बेहतर है आगे से। अब ट्रैक्टर शाफ्टों का भी नुकसान नहीं हो रहा और एवरेज बिल्कुल ठीक हो गई। एक ट्रैक्टर के खर्चे के अंदर 30,000 ईंट जो है ना निकालता है। एक दिन में 30,000 ईंट, वैसे एक मशीन और तकरीबन 18,000 17,000 ईंट निकाल लेगी। इसी तरह डबल मशीन एक ट्रैक्टर के साथ जो है ना 30,000 ईंट निकालते हैं। ये बहुत अच्छा ज़बरदस्त सिस्टम है। इसके अंदर 2 गाड़ियों की बचत है और डीजल की काफ़ी बचत है।